दोस्तों पहले तो यही प्रॉब्लम आ रही थी कि जो सुबह मतलब अगर मैं ऑन करने जाऊँ तो देख सकते हो ऑन ऑन थोड़ी देर बाद होता था। लेकिन अभी क्या हो रहा है पता है? अभी तो भाई ये ऑन ही नहीं हो रहा है, देख सकते हो। इसमें पूरी बैटरी वगैरह लगी हुई है लेकिन फिर भी ये ऑन नहीं हो रहा है। तो अभी इसका सॉल्यूशन क्या है पता है? अब मुझे इसके अंदर से पूरी बैटरी पहले रिमूव करनी पड़ती है। अब देखो, न्यू बैटरी न्यू कैमरा है, ठीक है। अब यहाँ से अगर मैं इस बैटरी को, यहाँ पर रात भर लगी हुई है, इसको मैं यहाँ से रिमूव करूँ ऐसे, ठीक। और अब मैं अगर इसी बैटरी को यहाँ पर वापस से इंस्टॉल करूँ, अब देखना अब स्टार्ट होगा शायद से। अभी देखो, अभी स्टार्ट हुआ है, देखो देखा दोस्तों आप? नहीं। तो ये दिक्कत आ रही है। और बैटरी को आप बोलोगे भाई बैटरी नहीं थी इसमें, देख सकते हो बैटरी कितनी है, 52% इसमें बैटरी अभी भी बाकी है, देख सकते हो 52% है। तो देखा भाई, तो कुछ इस तरीके से ये प्रॉब्लम आ रही है अभी। पहले तो दोस्तों सिर्फ स्टार्ट नहीं होता था, अभी क्या करना पड़ता है? अगर रात भर इसके अंदर बैटरी डाल के रखूँ मैं, तो मुझे सुबह इसकी बैटरी रिमूव करनी पड़ती है, तब जाके ये स्टार्ट होता है। तो कुछ ये दिक्कत आ रही है इसमें। आपको भी आ सकती है, मेरा काम है बस बताना, मुझे आ रही है तो मैंने सब कुछ आपको बता दिया, ठीक है दोस्तों।